नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल वास्तु एंड हेल्थ में। दोस्तों, कुकर खांसी यह एक प्रकार की सूखी खांसी होती है। खांसते समय कुत्ते के भौंकने या धांसने जैसी आवाज निकलती है। इसी कारण इसे कुकर खांसी कहते हैं। यह एक भयानक रोग है, इसका तुरंत इलाज करना चाहिए। दोस्तों, ये खांसी वायु नली में धूल धुआं जाने, रूखे पदार्थ खाने, मल मूत्र के वेगों को रोकने, कुपित वायु के रुकने, फेफड़ों में सर्दी गर्मी लगने, फेफड़ों में घाव, शरीर की कमजोरी, सर्दी लगने व मौसम के बदलने के कारण हो जाती है। यह एक संक्रामक रोग है जो एक से दूसरे को बहुत जल्दी हो जाता है। दोस्तों, यह रोग बड़ों की अपेक्षा बच्चों को अधिक होता है। आयुर्वेद के अनुसार वात दोष के बिगड़ जाने के कारण यह रोग उत्पन्न होता है। आइए अब आपको इस खांसी को दूर करने के कुछ घरेलू नुस्खे बताते हैं। नंबर 1, दोस्तों, आंवले का चूर्ण दूध में पकाएं और उसमें थोड़ा सा देसी घी मिलाकर घूट घूट करके पिएं। कुकर खांसी में बहुत जल्दी आराम मिलेगा। नंबर 2, 1 चम्मच ताजा आंवले का रस 1 कप गुनगुने पानी में मिलाकर पी जाइए। इसको दिन में 3 बार लें। 7 दिनों में खांसी गायब हो जाएगी। नंबर 3, 5 बादाम रात में भिगो कर रखें। सुबह उनका छिलका उतार कर 1 लहसुन की कली और 1 चम्मच मिश्री सबको मिलाकर एक पेस्ट तैयार करें और इस पेस्ट को सुबह और शाम खा लें। 3 से 4 दिन में खांसी ठीक हो जाएगी। नंबर 4, दोस्तों, लौंग को भूनकर पाउडर बना के शहद के साथ मिलाकर चाटने से कुकर खांसी में बहुत आराम मिलता है। तो दोस्तों, इन नुस्खों को आजमाएं, साथ ही दोस्तों और रिश्तेदारों को शेयर करें ताकि उनको भी इसका लाभ मिल सके और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। नमस्कार।